हे गाइस, माय नेम इज रजनीश। जीएस विद रजनीश में आपका स्वागत है। आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है फ्रेंड्स। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे कि महत्वपूर्ण सूचना आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आइए, जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, तो आज ले चलते हैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये देखिए फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से कंप्यूटर ऑपरेटर एंड अदर पोस्ट जो 2021 में एप्लीकेशन ली गई थी, उसका एग्ज़ाम आपका फ्रेंड 2021 में कराया गया था, जिसकी टाइपिंग इंटरव्यू प्रोग्राम जो फ्रेंड्स वो जारी कर दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं। प्रोग्राम ग्रेड सेकेंड के लिए एक पोस्ट थी, जिसमें बैचलर डिग्री विद ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, और दूसरा कंप्यूटर प्रोग्राम ग्रेड बी मैनेज सिस्टम। तो आपके लिए यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर टाइपिंग का एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड होगा फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, आ गए हैं। आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर डाल के आप यहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरा है फ्रेंड्स कंप्यूटर, यहाँ पे इंटरव्यू लेटर, यहाँ से सेम रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर एंड डोमिसाइल ऑफ यूपी सेलेक्ट कैटेगरी डाल के आप अपना ऑफिशियल एडमिट कार्ड जो है इंटरव्यू लेटर डाउनलोड कर पाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।